ऑटो एक्सपो में नई कारों के अलावा विंटेज कारें भी लोगों के आकर्षण का केंद्र बनी हुई है। यहां रखी गई करीब 100 साल पुरानी ये कारें, इन विंटेज कारों को हेरिटेज मॉनिटरिंग क्लब ने ऑटो एक्सपो में पेश किया। अगर आप सोचते हैं कि ऑटो एक्सपो में आपको सिर्फ नई कारें ही देखने को मिलेंगी, तो आप गलत हैं। यहाँ आपको उन कारों का नजारा भी देखने को मिलेगा जिनकी उम्र लगभग 100 साल हो चुकी है, यानी जो अब विंटेज हो चुकी हैं। इन कारों को हेरिटेज मोटरिंग क्लब ने ऑटो एक्सपो में पेश किया है। On an average, between 40 to 50 cars are displayed here at every Auto Expo. The main purpose in doing all of this is to sort of stimulate public interest in the restoration, preservation and the collection of vintage and classic automobiles. इस साल ऑटो एक्सपो में कारें भी ऐसी रखी गई हैं जो शायद ही कभी आपने देखी हो। ये वो कारें हैं जिन पर कभी अंग्रेज अधिकारी तो कभी राजे रजवाड़ों के लोग बैठकर इतराते थे। जी हाँ, इस साल ऑटो एक्सपो में आपको BMW की इसेटा 300, ब्यूट सीरीज की 90L, जैगवार XK 120, मर्सिडीज की 180 पॉन्टून और मस्टांग जैसी विंटेज कारें देखने को मिलेंगी। Maintenance itself is one of the main reasons or the objectives of our club is to help people maintain these cars. We also have a website where we have given a parts locator, and we also guide our members how to maintain these cars and keep them in the condition as you're seeing them now. तो सुना आपने कितनी मेहनत लगती है इन कारों की साज सज्जा और इन्हें दुरुस्त रखने में। लेकिन जो भी हो, इन कारों की सवारी का मजा अपना ही है, इसलिए तो इन विंटेज कारों की खूबसूरती आज भी देखते ही बनती है। ब्यूरो रिपोर्ट, CNEB।